अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं आपकी इंग्लिश ऑनलाइन एक्टिविटी क्लास पे टीचर आयशा हूँ। आज हम इसमें साउंड इंग्लिश की बुक की रीडिंग करेंगे और जैसा कि आपको पता है हमने आई और जे पिछली दफ़ा किया था, तो हम आज करेंगे के और एल, लेटर के और एल की रीडिंग आज हम करेंगे। तो हम देखते हैं कि इससे क्या क्या चीज़ें बनती हैं। के का किंग, के का की, के का किटन, के का काइट, के का कैटल। अब आपने ये वर्ड्स भी साथ इसके पढ़ने हैं। की, किटन, किंग, काइट, किल। एल्ला लैम्प, एल्ला लेटर, एल्ला लेडर, एल्ला लीफ, एल्ला लॉग, एल्ला लॉग। नाउ लॉग, लेटर, लॉग, लेग, लीफ। आपने ये बहुत अच्छी तरह से इसकी रीडिंग करनी है, इसकी पहचान करनी है और इसकी रीडिंग करके अच्छी सी वीडियो बनानी है पढ़ते हुए और फिर टीचर को भिजवा देनी है। इसके अलावा जो दूसरा काम मैं भिजवा रही हूँ वो आपके वर्कबुक, इंग्लिश वर्कबुक में से है। वो आप देखेंगे कि वो आपका पेज है, रिवीजन एक्सरसाइज है।